गैस ये लड़की आती है और कबाड़ वाले से बोलती है तुम ये सब काम क्यों कर रहे हो, तुम्हारी तो नौकरी थी। तो कबाड़ वाला बोलता है मेरी माँ की तबीयत बहुत खराब है और मुझे जॉब से भी निकाल दिया गया है। अब मैं थोड़ा बहुत कबाड़ इकट्ठा करके पैसे कमा लेता हूँ और माँ के लिए दवाई लेकर जाता हूँ। तो लड़की बोलती तुमने ये सब काम मत करो, ये लो कुछ पैसे। तो कबाड़ वाला पैसे लेने से मना कर देता है। गैस वो लड़की खुद कबाड़ उठाने लग जाती है और फिर वो लड़की ने किया कुछ ऐसा जिसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप इंडियन आर्मी के सच्चे दिल से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय हिंद जरूर से लिख देना। गैस वो लड़की कबाड़ में कुछ पैसे रखकर उसे दे देती है।